पहाड़ कितना बड़ा बन पाता है। तो जो भी नया है लाइक कर दे, सब्सक्राइब भी कर दे। तो सबसे आगे जेसीबी जाएगा। तो जेसीबी जा रहा है और जेसीबी यहाँ पर चढ़ेगा। जेसीबी चढ़ चुका है। उसके बाद आएगा ट्रक आएगा और पहाड़ के लिए बालू लेके जाएगा। और जैसे भी अभी बालू देगा, लोड करेगा। बालू लोड कर रहा है जैसे भी। तो लोड होने ही वाला है और जैसे भी बालू लेके जाएगा। तो अभी ट्रक का लोड हो चुका है, अब ट्रक जाएगा। ट्रक को लेके चलते हैं जहाँ पर पहाड़ बनाएंगे रहा है। तो ट्रक आ चुका है। अब ट्रक यहाँ पर अपना बालू गिराएगा और फिर से लाने चला जाएगा। तो ट्रक बालू गिरा रहा है। तो ट्रक ने बालू गिरा दिया है और ट्रक का पेट्रोल ख़त्म हो गया, तो वो पेट्रोल भराने जाएगा। तब तक के लिए ये ट्रैक्टर आएगा। तो ट्रैक्टर को भी लोड करते हैं। चलिए ट्रैक्टर भी जाएगा। अभी ट्रैक्टर को भी लेके चलते हैं। तो ट्रैक्टर को भी लेके चलते हैं। तो ट्रैक्टर जा रहा है। तो ट्रैक्टर भी अभी अपने जगह पर लग जाएगा और जैसे भी फिर से शुरू हो जाएगा। जैसे भी बालू लोड करेगा, तब तक के लिए ट्रक गया है पेट्रोल भरने के लिए, पेट्रोल पंप। तो अभी ट्रैक्टर घुस रहा है यहाँ पर, यहीं से जैसे भी वहाँ से लोड करेगा। तो ट्रैक्टर घुस रहा है। ट्रैक्टर भी घुस चुका है। अब जैसे भी लोड करेगा। तो जैसे भी अभी लोड कर रहा है बालू, तो लोड करने देते हैं तब तक के लिए। तो बालू लोड कर रहा है जैसे भी। ट्रैक्टर भी लोड होने वाला है। इसका डाला बहुत छोटा है, इसलिए ये कम बालू लेके जाएगा। तो मैं तो भूल ही गया था भाई, लाइक कर दो, सब्सक्राइब भी कर दो। वीडियो देखते हो मतलब लाइक नहीं करते हो, सब्सक्राइब भी नहीं करते हो। लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर भी कर दो। तो ट्रैक्टर में बालू लोड हो चुका है। अब ट्रैक्टर जाएगा, लेके चला जाएगा ट्रैक्टर। तो जैसे भी रुक चुका है, ट्रैक्टर जा रहा है। तो ट्रैक्टर भी जा रहा है। इसको ले लेके चलते हैं पहाड़ जहाँ पर बनाएंगे, वहाँ पर लेके चलते हैं ट्रैक्टर को। तो ट्रैक्टर भी आ चुका है। अब ये अपना बालू गिराएगा। तो बालू गिर रहा है। ट्रैक्टर अब साइड में लग चुका है। ट्रैक्टर बोल रहा है अब हम नहीं जाएंगे, इसलिए इसके बाद आएगा ये ट्रक आएगा।